ऐ बारिश आखिरकार तू आ ही गया और अपनी बारिश से बेश बरसा ही गया। बारिश से बेश मीन्स हैवी रेन। आखिरकार तू आ ही गया और अपनी बारिश से बेश बरसा ही गया। बड़ी देर की तू आने में, अब जल्दबाजी मत करना चाहता। तुझे क्या लगता है ये अल्फाज में ना, मुझे तो तुझसे कुछ और ही है। अब धीरे धीरे ट्रेस आएगा। चल आज एक बराबरी करते हैं, चल आज एक सौदा करते। हर साल मैं तेरी बारिश की बूंदों की आवाज सुनता हूँ, इस साल तो मेरी कुछ बातें सुनता। कड़ी बातें शुरू होंगी धीरे धीरे। तू आता बड़ा लेट है, फिर भी लोग करते तेरा वेट। तू आता बड़ा लेट है, फिर भी लोग करते तेरा वेट। पता है तुझे, जब सुबह सुबह मोबाइल में देखता हूँ, इंस्टा स्टोरीज, व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक पोस्ट में तेरा स्वागत होता। ये लोग आप देखो, सुबह सुबह जब मोबाइल में देखता हूँ, तब इंस्टा स्टोरीज, व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक पोस्ट पे तेरा स्वागत होता है। और दोपहर तक तो मेरा मोबाइल अपनी रैम से बगावत कर रहा था कि मैं लोग बोले मोबाइल, लोग तेरे बहाने पकौड़े खाया करते, लोग तेरे बहाने पकौड़े खाया करते हैं और एफएम रेडियो पर तेरे सॉन्ग खाया करते। हर जगह तेरी ही चर्चा। लेकिन कब तक, एक दिन, दो दिन, चलो तीन दिन, पर फिर क्या। चल आगे की कहानी में सुन। अब जो मेन ट्विस्ट है लॉस बहुत जबरदस्त। जब सेकेंड टाइम टू एंट्री लेता है, तब लोगों को परेशानी होती है ऑफिस जाने में, सब्जी लाने में और अपने ही घर आने में। अब ये टीनेजर्स को रिलेट करेगा, और कुछ टीनेजर्स को तो एक एक हफ्ता लग जाता है अपने ही क्रश के दीदार को पाने। बारिश बनती है, लोग तब तुझे लोग पसंद नहीं करते। जब कोई जरूरी काम से निकले और तू वहीं बरसे, तब तुझे लोग पसंद नहीं करते। जब सड़कों पर आते वक्त पानी भर जाए, तब तुझे लोग पसंद नहीं करते। जब लोग तेरी बारिश की बूंदों से भीग कर बुरी तरह बीमार हो जाते हैं, तब तुझे लोग पसंद नहीं करते। और ये वही लोग हैं जिन्होंने तेरा स्वागत किया था, पर अफसोस कि अपने लोग पसंद। आखिर में तुझे तीन लोगों से मिलवाऊंगा जो तुझे पसंद करते हैं, तुझे जानते हैं। वो तीन लोगों का मैं नाम होगा। पहला किसान, जिसको तेरी वजह से रोजी रोटी मिलती। दूसरा टूटा हुआ आशीष, जो तुझे देख कर अपने महबूबा को याद किया करते हैं, जो आप लोग बहुत किया। और तीसरे छोटे छोटे बच्चे जिनको तेरी वजह स्कूल नहीं जाना पड़ता। बुरा लगा हो तो माफ करना, मगर दोस्त यही तेरी सच्चाई है। लेकिन हर बार तुमने अपनी गीली मिट्टी की खुशबू से धूम मचाई। थैंक यू।